हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर ओप्पो मोबाइल में आवाज़ कम आ रहा है या नहीं आ रहा है तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप आ जाएंगे। अब यहाँ पर चेक कर लेना है, अगर वॉल्यूम कम रहेगा इस तरीके से तो आप इसे यहाँ इस तरीके से फुल कर देना। क्या होता है, जब वॉल्यूम कम रहता है तो भी आवाज़ कम आता है, तो आप इसे यहाँ से फुल कर लेना। अगर यहाँ से कोई प्रॉब्लम रहेगी तो सही हो जाएगी। अगर यहाँ से सही नहीं होगा तो मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है। फिर नीचे आएंगे तो यहाँ पर सिस्टम सेटिंग्स या फिर एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे आएंगे तो बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर सबसे नीचे रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप आ जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या फिर रीसेट सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो लॉक स्क्रीन का पैटर्न या पासवर्ड रहेगा उसे डाल देना है, ओके कर देना है। इतना कर लेने के बाद देखिए बैक आते हैं। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। सेटिंग में आकर सर्च बार में क्लिक करके यहाँ पर लिखना है रीसेट। तो यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स या रीसेट सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ से भी कर सकते हैं। इतना कर लेने के बाद अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है या फिर स्विच ऑफ करके स्विच ऑन भी कर सकते हैं। फिर आपके फ़ोन में जो प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी और इस तरीके से आप ठीक कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।